गुड मॉर्निंग दोस्तों। हम लास्ट क्लास में हमने देखा था कि हमारा जो मॉडल है ना कैड प्रिपरेशन में इंपोर्ट हो चुका है। ठीक है, अब हम जितने भी अभी कमांड्स पढ़े हैं, टूल्स पढ़े हैं, उनका हम उपयोग करेंगे इस पे। ठीक है, उनका उपयोग कैसे करेंगे कि हर फीचर का, हर एक टूल का इस ज्योमेट्री के ऊपर कैसे यूज करते हैं। आज जो भी पेंडिंग्स हमारे कैम के टूल है, 3D टूल्स हैं, उनको हम कैम में जाने के बाद यूज करेंगे। जितना मैक्सिमम पॉसिबल होगा कैड में हम लोग करके लेंगे, जिससे आपको हर एक टूल का जो हमने बोला था, बस इंट्रोड्यूस किया था, ध्यान में रखो। अभी मैं यूज करूंगा तो आपको दिमाग में क्लिक होगा, आप समझ जाओगे वाओ इसका मतलब ऐसा था, वो हो गया। गॉट इट? ठीक है, तो आप देख रहे हो कि ये प्लेट अपना दिख रहा है ना, इस प्लेट के सेंटर में एक यूसियस है। ये यूसियस अपने आप तो कैसे आ गया? क्योंकि जब हम मॉडल फाइल में जाकर इंपोर्ट पे क्लिक करके, इंपोर्ट जब मैंने क्लिक किया है तो हमने क्या प्रेस किया था, कॉमा एंटर। कॉमा एंटर होने के बाद जो भी हमारी ज्योमेट्री या मॉडल कैड में इंपोर्ट होगा वो डायरेक्ट सेंटर में जाएगा। ठीक है, सेंटर में कोई भी ज्योमेट्री होगा तो वो यूसियस जो उसका रहेगा सेंटर में जाएगा। ओके, समझ रहे हो ना? मैं आपको एकदम ब्रीफली, धीरे, हल्के हल्के, ज्यादा फास्ट नहीं जाऊंगा मैं, एकदम स्लोली, जिससे आपको अंडरस्टैंडिंग हो। ठीक है, आपको जो भी डाउट्स आ रहे हैं ना, क्योंकि मेरे एफर्ट का मतलब यही है कि आपको सीख सको। मैं वीडियो बना रहा हूं, आप सीख नहीं पा रहे हो तो मेरा टोटली एफर्ट वेस्ट है। ठीक है, तो हम इसका करेंगे कंट्रोल टी, ये हमारा आ गया टॉप व्यू। ठीक है, अभी इस सेंटर से आप कभी भी मेजर करोगे ना, ठीक है, मैं आपको प्रोसेस टू प्रोसेस बताऊंगा, ज्यादा कंफ्यूज नहीं करूंगा। अभी हम आपको लेके चलते हैं कहाँ पे। हमारा तो ज्योमेट्री एंटर हो गया, ज्योमेट्री इंपोर्ट होने के बाद इसमें हम पहले क्या लेते हैं, यूसीएस। ठीक है, जो कि हमारा यूसीएस यहाँ पर आई थिंक है, यहाँ पर जब दोनों क्लिक करोगे तो एक्टिवेट होगा। ठीक है, अगर यूसीएस आ गया, अब हम इसका क्या करते हैं, एक बनाते हैं सेटअप सीट। पहले हम चेक करेंगे कि हमारा जो यूसीएस है, हम ऐसे तो नहीं देख सकते ना कि भाई हमारे जो टीचर्स हैं हमको बताए हैं यूसीएस सेंटर में आता है, सेंटर में आ गया। नॉट, वो प्रोसेस है इसका, बट आपको विदाउट चेकिंग से आगे फॉरवर्ड नई मशीन पर नहीं भेजना है जॉब को। पहले आप सेंटर जब आएगा तो उसको क्रॉस चेक करो, जेड कहाँ पे है, एक्स वाई किधर है, देन सीट पर ओ मेंशन करो, जिससे ऑपरेटर बहुत इजी समझ सके। अगर आपने गलत कुछ लिख दिया और यूसेस किधर भी है तो आपका जॉब लड़ जाएगा, कटर जॉब में एक्सीडेंट हो जाएगा और सारा ज्योमेट्री मतलब जो भी हमारा प्लेट्स रहेगा कॉस्टली, वो डैमेज हो जाएगा। ठीक है, जो हमारे स्टील्स होते हैं P20 वगैरह के, वो बहुत ही कॉस्टली आते हैं। मैं आपको पी ग्रेड, जो मटेरियल के ग्रेड भी होते हैं ना, जिसपे हम कोर कैविटी मोल्ड बेस, वो सारा हम एक्सप्लेन करेंगे, पहले हम प्रोग्रामिंग का क्लास अटेंड कर लें। ठीक है, तो अभी हमारा यूसीएस आ गया, तो हम अभी चेक करेंगे कि ये सेंटर में है या नहीं है। ठीक है, तो मैंने आपको क्या बोला था, लाइन स्टाइल में जाकर यहाँ पर है यूज द एंटिटीज लाइन स्टाइल, सेंटर पे क्लिक करिए। ओके, अब लाइन कमांड ले लो। मैं कोई फास्ट तो नहीं कर रहा हूँ ना, आपको जो भी आपको ऐसा लग रहा है कि मैं ज्यादा फास्ट कर रहा हूँ तो आप बोलो, मैं स्लो कर दूंगा। ठीक है, तो अभी लाइन कमांड में जाकर लाइन को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से आप जो भी लाइन ड्रॉ करोगे उसका कलर कैसा होगा आप अपने हिसाब से डिफाइन कर सकते हो। जैसे मैं लेता हूँ रेड, रेड मुझे अच्छा लगता है, सेंटर लाइन। ओके, अब चाहते हो कि आपका लाइन है ना सेंटर से जनरेट हो, तो वही प्रोसेस, कॉमा एंटर। हॉरिजॉन्टल के लिए एच क्लिक करो, वर्टिकल के लिए वी यूज करो। हमने एच प्रेस करके माउस को ड्रैग किया, ये हमारा हॉरिजॉन्टल सेंटर लाइन आ गया है। फिर एक बार कॉमा एंटर, अभी लेफ्ट साइड में ले लो, कॉमा एंटर।
वर्टिकल चाहिए वर्टिकल ले लो। ऐसे कर करके अब चारों साइड से सेंटर एक डिवाइड हो गया। अब आपको इसका कोऑर्डिनेट्स जाना है कि सेंटर से इस एज का और सेंटर से इस एज का वैल्यू कितना है। ठीक है, तो क्या करते हैं हम यहाँ पर लाइन देखा, फिर अभी जाएंगे हम किसमें, कर्व डायमेंशन या कंटिन्यूअस में जाएंगे। ओके, कंटिन्यूअस में जाने के बाद आपको यहाँ पर कॉर्नर लेफ्ट कॉर्नर पर वो लिखता है फर्स्ट रेफरेंस पॉइंट। ठीक है, क्या है फर्स्ट रेफरेंस पॉइंट हमें यहाँ से चाहिए। तो अभी यन आ रहा है तो हमको यन नहीं चाहिए, नियन मतलब नियर होता है, हमको एंड पॉइंट चाहिए तो हम क्या प्रेस करेंगे ई। ओके, ई प्रेस करो और पूछ अभी देखो फिर लेफ्ट साइड कॉर्नर में क्या बोल रहा है, सेकेंड रेफरेंस कट, तो रेफरेंस पॉइंट तो डायरेक्ट कॉमा एंटर। ठीक है, अभी देखो ये आ गया। फिर वैसे ही मैंने अभी एज लिया ना, अब फर्स्ट पॉइंट हम ओरिजिन पॉइंट ले सकते हैं कॉमा एंटर, और सेकंड पॉइंट हम इसको ले सकते हैं एन। यहाँ पर एक क्यों मल्टीपल सेलेक्ट हो रहा है, आपको कुछ दिख रहा है क्या? अभी देखो यहाँ पर एन लेगा, पहले इसको क्लिक करके आप ऑफ करो, फिर अभी एंड लो। ओके, अभी दूसरा कुछ नहीं आएगा, ओनली एंड सेलेक्ट होगा। ठीक है, हम अभी ऐसे ही कोऑर्डिनेट्स दे रहे हैं सेंटर से, अभी हम उसको बड़ा करेंगे ना तो आसपास देख लेंगे कि कितना सेंटर डिफरेंस है या सेंटर में ही है। ओके, कॉमा एंटर और हमने इस पॉइंट को क्लिक कर लिया, बराबर। दूसरा कॉमा एंटर और हमने इस पॉइंट को क्लिक कर लिया। ओके, अब हमारा हो गया। अब इसको हम बड़ा करना चाहते हैं तो हम इसी कंटिन्यू लाइन के नीचे एक है डायमेंशन स्टाइल पे जाएंगे हम। डायमेंशन स्टाइल होने के बाद आप लोग जानते हो कि सारा सेलेक्ट करने के लिए शिफ्ट प्रेस करके क्लिक करेंगे तो सारा डायमेंशन सेलेक्ट हो जाएगा। फिर राइट क्लिक करोगे तो यहाँ पर एक बॉक्स ओपन होगा, मतलब टाइटल बार ओपन होगा, जिसमें हम क्या करेंगे, बोल्ट रखेंगे, इटैलिक रखेंगे या काउंटूर रखेंगे। तो आपको जो एज यू रिक्वायर्ड, आपको जो अच्छा लग रहा है उस पर आप कर सकते हो। ठीक है, और इसका जो भी आपको साइज देना है, हम साइज देंगे 50। ठीक है, अभी दिख रहा है कि आपको ये 50 होकर आ गया। अभी सोच रहे हो नहीं हमको और बड़ा करना है तो सिंपल शिफ्ट प्रेस करो, राइट क्लिक करो, आ गया। क्योंकि हमने अभी कमांड से बाहर नहीं निकले, कमांड से बाहर निकलने के लिए हमने आपको क्या बताया था, एस्केप प्रेस करना होता है। हमने एस्केप प्रेस नहीं किया, हमने कमांड लिया, सेलेक्ट किया, हमको ऐसा लगा कि जो हमारा टेक्स्ट है कैरेक्टर छोटा है, हम उसको और बड़ा करेंगे। ठीक है, तो अभी यहाँ पर रेक्टेंगल कर सकते हो, ऐसे रेक्टेंगल ऐसे आएगा, राउंड ऐसे आएगा, हम और बड़ा कर लेंगे, 50 की जगह 60 कर लेंगे। गॉट इट? अभी देखो ये ऐसे स्लॉट में आ रहा है एज यू रिक्वायर्ड। अभी हम चेक करेंगे सेंटर में हमारा, यूसेज के सेंटर में हमारा जॉब है या नहीं है। ठीक है, तो अब देखो सेंटर से 900 इधर है, 900 इधर है, 605 इधर है, 605 इधर है, 605 इधर है, हमारा जेड किधर है? अभी एक टच में मैंने आपको यहाँ पर 3 पॉइंट्स बताए थे, जो बोला था कि मैंने मॉडल लेने पर हम बताएंगे उसको। ठीक है, तब इसका यूज हम यहाँ पर कर ही लेते हैं। ये जो दिख रहा है ना इंट्रोड्यूस इंफॉर्मेशन, इसको क्लिक करिए, यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे तो ये दिख रहा है जेड वैल्यू, इधर दिख रहा है ना जेड 0 है, ये टॉप पे जेड 0 है। गॉट इट? जिस फेस पे आप टच करोगे, जिस फेस पे आप क्लिक करोगे उसका वैल्यू दिखा देगा। अभी यहाँ पर 900 दिख रहा है ना, देखिए यहाँ पर हमने राइट फेस पर क्लिक किया तो यहाँ पर एक्स वैल्यू कितना दिखा रहा है, एक्स वैल्यू दिखा रहा है 900, कि हमारा जो ये दिख रहा है वो राइट है। ओके, अब इधर भी हम चेक कर लेंगे, ये भी 900। ओके, मतलब कि हमारा जॉब अभी सेंटर में है। ठीक है, तो आप लोग यहाँ तक समझ गए, अभी हम आगे देखेंगे नेक्स्ट क्लास में। थैंक यू।